सब्सक्राइब करिए गुरु आयुर्वेदा चैनल को और प्रेस करिए बेल आइकन को हमारी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। नमस्कार मित्रों, गुरु आयुर्वेदा में आपका स्वागत है। आज हम आपको अपने मित्रों के सुझाव से, जो हमारे दर्शक लोग हैं, उनके दिए हुए सुझाव के अनुसार खांसी के ऊपर आपको बताए जा रहे हैं। खांसी देखने में छोटी सी बीमारी लगती है, लेकिन जिसको खांसी हो गई हो और ना ठीक हो रही हो, उससे पूछो कि परेशानी क्या होती है। रात भर खांसी इतनी आती है, ना सो सकते, ना घर वाले भी सो पाते, गला सारा छिल जाता है, खाया जाता नहीं है। जब खांसी और ज़्यादा बढ़ जाता है तो कभी कभी यह जानलेवा भी हो जाती है, टीबी तक बन सकता है। इसलिए देखने में छोटी बीमारी ज़रूर है, लेकिन जो हमारे भाई लोग, जो मित्र लोग इससे परेशान हैं, वो जानते हैं कि खांसी कितनी भयंकर होती है। तो आज हम आपको खांसी के बारे में घरेलू और बड़े सरल, आसान और कारगर नुस्खे बताए जा रहे हैं। कृपया ध्यान से सुनिए और इसको नोट कीजिए। अगर कोई व्यक्ति खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान है तो बहेड़ा को पीस करके शहद मिला करके चाटे, बड़ा लाभ मिलेगा। अथवा हल्दी को भून करके पीस करके शहद मिला करके दिन में 3 बार 4 बार चाटे। लगभग हल्का चम्मच हल्दी और उसमें काली मिर्च 8-10 दाने मिला करके भून लें और पीस उसको चाटें, शहद मिला के, बड़ा लाभ होगा। अथवा अदरक का जूस 1 चम्मच, तुलसी पत्ते का जूस 1 चम्मच और शहद 1 चम्मच मिला करके चाटें तो भयंकर से भयंकर खांसी में भी उनको लाभ होगा। अगर आपके घर में अमरूद के पेड़ लगे हुए हैं तो अमरूद के पत्ते को 1 मुट्ठी तोड़ लीजिए और तोड़ करके साफ धो करके उसको उबालिए 2 गिलास पानी में। चौथाई रह जाए तो छान करके नमक डाल करके उसको पीजिए, बड़ा लाभ होगा। अथवा इसी प्रकार से आपके घर में रोटी, बासी रोटी, कल की, परसों की, नरसों की पड़ी हुई, पड़ा सूख गया हो, उस रोटी को जलाइए, आग में जला करके उसको कोयला बनाइए और उसके बाद उसको पीस करके शहद मिला के चाटिए। आपको कुकुर खांसी तक में भी बड़ा लाभ मिलेगा। अगर भुट्टे का तुक्का मिल जाए आपको, ऊपर से दाने जो खाने के बाद जो बचता है उसे तुक्का बोलते हैं, उस तुक्के को जला करके कोयला बना लीजिए और शहद मिला करके चाटिए तो खांसी में बहुत ही लाभ होगा। अथवा भुट्टे का जो बाल होता है, उस बाल को भी आप जला करके शहद मिला के चाटेंगे, उससे बड़ा लाभ होगा। इस प्रकार के खांसी के रोगी के लिए हमने आपको अमृत योग बता दिया है। अगर किसी कारण से इन तमाम उपायों से भी खांसी ठीक नहीं हो रही है, छाती में बलगम बहुत भयंकर जकड़ा हुआ है और अंग्रेजी दवा खा करके, देसी दवा खा के आप तंग आ चुके हैं, तमाम वैद्यों के, आयुर्वेदाचार्य के नुस्खों को आजमा करके भी आपको सफलता नहीं मिली, अगर ऐसी बात है तो आप हमसे संपर्क कीजिए। हमने इसके विषय में एक इस प्रकार की दवा ही बनाई है जो भयंकर से भयंकर बलगम पूरे श्वास तले में भरा हुआ हो, डिप्थीरिया जैसी बीमारी भी हो गई हो जो बच्चों को होने वाली है, इसे कंठरोहिणी कहते हैं, इसमें बलगम ताना बाना के समान एकदम भर जाता है और डॉक्टर इलाज करते रह जाता है और रोगी दम तोड़ देता है। अगर इस प्रकार की भयंकर स्थिति है तो आप हमसे संपर्क अवश्य करें। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इसको आप लाइक करिए, अपने मित्रों को शेयर करिए ताकि इसका लाभ आपके मित्रों को मिल सके, और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस प्रकार से जो भी हमारी वीडियो हो हम आपको सबसे पहले भेज सकें और आपके माध्यम से आपके मित्र भी लाभ उठा सकें। जय हिंद।